आप लोग ने मुझे चैलेंज किया था कि भाई 50 रुपए के अंदर बेस्ट यूएसबी एलईडी लाइट की अनबॉक्सिंग करो। सो फाइनली तुम्हारे भाई ने परचेस कर लिया है, बट उससे पहले फटाफट से तुम्हारे भाई के चैनल को सब्सक्राइब करो। किंग ऑफ एनिमीज के टैग ये है यूएसबी एलईडी लाइट, जो कि कुछ इस टाइप से आपको देखने मिल जाता है। इसको आप अपने एडेप्टर पीसी लैपटॉप में इजीली कनेक्ट कर सकते हो और इसका जो परफॉर्मेंस है गाइस, ये मुझे काफी ज्यादा सही लगा है। जिस प्राइस सेगमेंट में मैंने इसे परचेस किया है उस हिसाब से इसका परफॉर्मेंस मुझे काफी ज्यादा सही लगा है। अगर आपको भी ये वाला लाइट परचेस करना है तो इसका बाय लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है और कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। सो आप लोग जाकर इसको इजीली परचेस कर